हेब भारत हेब टंका वर्षा वेनेजुएला देश सह हेबाकु जाउछि बड़ डील। ए खबर पर आश्चर्य होइगलानी अमेरिका। मालामाल हेब भारत हेब टंका वर्षा वेनेजुएला सह हेबाकु जाउछि बड़ डील। जो खबर पर आश्चर्य होइगलानी अमेरिका। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वेनेजुएला कार्यकारी राष्ट्रपति डेल्सी रोड्रिगेज को सह फोन माध्यम कथा होइछंती। दुई देश मध्य वाणिज्य कारोबार नहीं आलोचना करा जाउछि। 56 वर्षीय रोड्रिगेज जड़े श्रम वकिल जे कि घरोई क्षेत्र सहित घनिष्ठ भाव में जड़ित एवं वेनेजुएलार शासक प्रतिष्ठान सहित तांकर दीर्घकालीन संपर्क रही। भाई जॉर्ज रोड्रिगेज शपथ पाठ कराइथिले जे वेनेजुएलार जातीय परिषदर मुख्य। आमे आगामी वर्ष गुड़िक भारत वेनेजुएला संपर्क को नूतन उच्चतार पहुंचाइबार एक सम्मान दृष्टिकोण सहित समस्त क्षेत्र में आमर द्विपाक्षिक सहभागिता को आहुरी गभीर एवं विस्तार करने को सहमत होइछु। एपरि किछि लेखति प्रधानमंत्री एक्स अकाउंट रे पोस्ट करथिले। दुई देश भितर संपर्क सुदृढ़ रहिले भारतीयंक पई मध्य एहा लाभवान हेबो। अन्यपटे वेनेजुएलार लोकंक कल्याण एवं सुरक्षा प्रति भारत पुणी थरे समर्थन करूछु बोली से कहिथिले। आमे समस्त संपृक्त को आलोचना माध्यम शांतिपूर्ण भाव में समस्यार समाधान करने को आह्वान करुछु, जहा द्वारा ही अंचलर शांति एवं स्थिरता सुनिश्चित हेबो। काराकास रे थिबा भारतीय दूतावास भारतीय संप्रदाय सदस्यों सहित जोगाजोग रे रहिछि एवं समस्त प्रकार सहायता जोगाइबा जारी रखिबो बोली विवृत्ति रे कुआ जायछि। रोड्रिगेज जनवरी 5 तारिख में वेनेजुएलार कार्यकारी राष्ट्रपति भाव नियुक्ति होइछंती। अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रम्प निर्देश रे वेनेजुएला राष्ट्रपति मादुरो को राताराती अमेरिका उठाई अणा जायथिला। ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।